Yesterday we discussed about the series and parallel mixed grouping of the cells, right? ये हमने study किया था कल बेटा. इसमें किसी को कोई doubt है mixed grouping of cells में? बेटा mixed grouping of cells में किसी को कोई doubt है बेटा? जल्दी बताइए. No sir. आगे देखिए. फिर हमने यहाँ पे question किया था, इसमें किसी को कोई doubt है? Find the current in each branch. Okay. No sir. अच्छा चलिए ठीक है तो let's start. देखिए यहां पर हमारे पास में सर्किट में कुछ इस तरीके से दिया हुआ है. दिस इज 2 ओम रेजिस्टर, दिस इज 10 वोल्ट बैटरी, हियर देयर इज वन मोर रेजिस्टर, हियर इट सेज 20 वोल्ट सेल एंड देयर इज वन मोर रेजिस्टर. Fine. So this is 2 ohm resistor, this is 2 ohm resistor, and it is 20 volt cell. Now the thing is, question is ki aapko current find karna hai through each resistor. You need to find the current through each resistor. So question is, find the current through each resistor. राइट सो क्या करेंगे देखिए इसमें लेट्स से 10 वोल्ट की जो सेल है लेट्स से एक्स करंट गोइंग थ्रू दिस सो लेट्स से यहां पर एक्स करंट फ्लो हो रहा है 20 वोल्ट का जो सेल है लेट्स से वाई करंट इज फ्लोइंग थ्रू दिस आप चाहे तो आई1 आई2 नाम भी दे सकते हैं एंड यहां से एक्स आएगा यहां से वाई आएगा तो यहां पर क्या जा रहा है लेट्स से हियर जेड इज करंट हु इज गोइंग फाइन So through each resistor we found the current. Now let's say कि यहाँ पर current flow इस direction में हो रहा है, यहाँ पे current flow इस direction में हो रहा है, right? So we can apply KVL here. In this question we can apply Kirchhoff's voltage law, right? So let's say let's apply KVL. This is first loop, this is second loop. So apply KVL in first loop. So when we apply KVL in the first loop, we can say, let's start from this point A. Let's start from the point A. So when we move in the direction of current, let's say it is I into X. That means IR, so 2X plus 2 ohm. अब ये जो जेड करंट तो हो रहा है क्या ये जेड करंट हम एक्स प्लस वाई लिख सकते हैं तो वेस वी कैन से टू टाइम्स ऑफ एक्स प्लस वाई राइट तो यहां से हम यहां आ गए नाउ हियर इट इज नेगेटिव एंड देन पॉजिटिव तो लोअर पोटेंशियल टू हायर पोटेंशियल पे जाएंगे देन इट इज 10 वोल्ट इक्वल्स टू 0 सो वी कैन से 2x प्लस 2x प्लस 2x प्लस 2y इज इक्वल्स टू 10 So we can say 4x plus 2y is equals to 10. It's a first equation. It's a first equation, yes or no? Yes, sir. Right? Now let's say for the second one. So in the second one, we can say for the second loop, if we start from, let's say, from point B. So if we start from the point B and we move in this direction, right? So let's say, first of all, 2 times of x plus y because x plus y current is passing through this 2 ohm resistor, okay? Now, here it is again 2 ohm. So let's say plus 2y. Then this is minus, this is plus. So lower potential to higher potential. So it is, we can say minus 20 equals to 0.
So we can say 2x plus 2y equals to 20. So from here we can say 2x plus 4y equals to 20. This is equation number 2. This is equation number 2. Got it? So using equation 1 and 2, let's say what is the equation number 1? It is 4x plus 2y equals to 10. 4x plus 2y equals to 10. This is the equation number 1. Now we can multiply this equation with 2. Yes or no? So using these two equations, let's say the equation number 1, if you multiply it with 2, so it will become 8x plus 4y is equals to 20. And here we have 2x plus 4y equals to 20. Minus, minus, minus. You cancel. 8x minus 2x is 6. 6x, 20 minus 20 is 0. The value of current x, the value of current x is 0 ampere. X means x jo hai, kitna aaya humare paas mein? 0 ampere aa gaya, yes or no? The value of x is beta 0 ampere, yes or no? Yes, sir. Fine. Now here yes, we sir. Can say, dekhe, now we need to find y. So for example, let's say in this equation, let's put the value x. So 4x plus 2y is equals to 10. If we put the value x, so it is 0 plus 2y is equals to 10. So we can say y is equals to 5 ampere. Y is equals to 5 ampere. And if we talk about this one, the current through this 2 ohm resistor, which is Z current. So we can say Z current is equals to x plus y. So we can say Z is equals to x plus y. That means Z equals to 0 plus 5. So that is 5 ampere. So across the 2 ohm resistor, it is 5 ampere. Bolo, yahan tak koi doubt hai? 0 ampere current hume mil raha hai from 10 volt battery. From 10 volt cell. Ye Y equals to 5 ampere mil raha hai from 20 volt cell. Aur ye Z equals to 5 ampere mil raha hai point B aur yahan pe ground ke beech mein. Fine. Across the 2 ohm resistor. Isme kisi ko koi doubt hai to bataiye jaldi se. If anyone has any doubt. No sir. कट कर दिए बिकॉज टेक्निकली जैसे मैंने यहाँ पे लिखा कि x इक्वल टू 0 एम्पीयर फ्रॉम 10 वोल्ट सेल राइट मैंने ये लिखा पर मैंने इसे 10 वोल्ट सेल इसीलिए जस्ट आपको बताने के लिए कि हमने 10 वोल्ट से जो करंट फ्लो करवाया था x उसका हमें करंट 0 एम्पीयर मिला है बाकी अगर आप सिर्फ और सिर्फ 10 वोल्ट की बात करो और 20 वोल्ट की सर्किट में मान लो ये 20 वोल्ट है इस 20 वोल्ट को आप सर्किट में से हटा दो और आप बोलोगे कि 10 वोल्ट अकेला लगा हुआ है आपको करंट x जो है वो 0 एम्पियर मिलेगा तो हो सकता है ना मिले ठीक है तो टेक्निकली yes. वो लिखना सही नहीं है वो जस्ट मैंने आपको मेंशन करने के लिए कि हमने कंसीडर ये किया है कि x करंट जो है 10 वोल्ट से पास हो रहा है मतलब 10 वोल्ट से निकल रहा है वो लिया हुआ वो सिर्फ शो करने के लिए मैंने लिखा था ठीक है yes. चलो अब आगे देखो अब देखिए बेटा क्या है कि ये जो चैप्टर है इस चैप्टर के अंदर हमने काफी अलग अलग मेथड्स को स्टडी किया है एक हमने पढ़ा केवीएल के बारे में दूसरा हमने पढ़ा केसीएल के किरचॉफ्स करंट लॉ के बारे में जिसमें हम नोड एनालिसिस यूज करते हैं तीसरा है हमने पढ़ा सेल्स आर कनेक्टेड इन सीरीज एंड पैरेलल कंडीशन तो हम इसी एक क्वेश्चन को डिफरेंट डिफरेंट मेथड से करके देखते हैं ठीक है तो एक मेथड तो हो गया केवीएल नाउ लेट्स ट्राई फॉर द सेकंड मेथड दैट इज केसीएल तो केसीएल का हम यूज करेंगे अब इसी क्वेश्चन को करने के लिए देखिए इसी क्वेश्चन को लेते हैं और इसको हम अब सॉल्व करेंगे केसीएल से ठीक है देखिए अब हम यहाँ पर ऐसा कंसीडर कर रहे हैं यही कंडीशन है हमारे पास में ठीक है ये लूप वगैरह भी हटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए अब हमारे पास में सिचुएशन ये है कि यहाँ पर हमारे पास में x y और z हमने ये कंसीडर किया था राइट नाउ लेट्स से कि यहाँ से करंट x आ रहा है
ये 10 वोल्ट का सेल है, ये 20 वोल्ट का सेल है। अच्छा अब एक काम अगर ऐसा करें कि ये जो 2 ओम का रेजिस्टर यहाँ पर दिख रहा है, अगर मैं यहाँ पर लगा दू 2 ओम का रेजिस्टर को तो कोई दिक्कत है, और 20 वोल्ट को मैं यहाँ ले लू। मैं ये कह रहा हूँ, समझिए मेरी बात को, ये सर्किट है हमारे पास में, इसी सर्किट को मैं थोड़ा सा वेरिएशन इन द सेंस सर्किट तो वही रहेगा, लेकिन उस सर्किट को थोड़ा सा मैंने मॉडिफाई कर दिया, राइट। फॉर एग्जाम्पल से कि यहाँ पे जो 20 वोल्ट का सेल लगाया है और यहाँ पे 2 ओम की बैट 2 ओम का रेजिस्टर लगाया, उसकी जगह यहाँ पर मैंने 2 ओम का रेजिस्टर लगा दिया और यहाँ पर मैंने 20 वोल्ट का सेल लगा दिया। क्या बात समझ में आई? क्या सर्किट में कोई चेंज हुआ इसकी वजह से? ठीक है, सर्किट में क्या कोई चेंज है इसकी वजह से कि सर्किट खराब हो गया, या सर्किट में जो करंट फ्लो होगा उसमें वेरिएशन आएगा, या ऐसा कुछ? इज इट समथिंग लाइक दैट? यहाँ पर कुछ ऐसा हो मिलेगा आपको देखने को? देखिए ये सर्किट हमारे पास, ठीक है। नाउ लेट्स से यहाँ पर हम अज्यूम करते हैं कि वी पोटेंशियल है। कितना पोटेंशियल है? वी। अगर हम बेटा देखें कि करंट कहाँ से कहाँ जा रहा है, तो लेट्स से 10 वोल्ट से वी वोल्ट की तरफ जा रहा है, बिकॉज हमने करंट की डायरेक्शन बेटा अज्यूम की है कि ये हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल आता है हमेशा करंट। सो लेट्स से यहाँ पर करंट फ्लो रहा है एक्स, यहाँ से करंट फ्लो रहा है वाई, और यहाँ पे करंट जा रहा है जेड। बोलो यहाँ तक कोई डाउट है किसी को? ये स्टेप क्लियर है सभी को? क्या नोड एनालिसिस में हम यही करते हैं बेटा कि किसी एक पॉइंट को हम ले लेते हैं कि भाई मान लो ये पॉइंट ओ ले लिया, ठीक है, ये जंक्शन पॉइंट है, अरे है या नहीं है? तो क्या इस जंक्शन पॉइंट पे करंट एक्स अंदर की तरफ आ रहा है, करंट वाई अंदर की तरफ आ रहा है, और करंट जेड बाहर की तरफ जा रहा है? तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू जेड, क्या ये कह सकते हैं यूजिंग केसीएल? अरे यस और नो? यस। क्या हम यहाँ पे केसीएल लगा सकते हैं इस तरीके से, एक्स प्लस वाई इज इक्वल्स टू जेड, राइट? नाउ लेट्स से If we are saying x current flow हो रहा है, तो for x current हम लोग potential difference क्या ले सकते हैं बेटा कि यहाँ पर 10 volt है और यहाँ पर V है, तो 10 minus V मतलब current होता क्या है, I is equals to potential difference by resistance, yes or no? बेटा current को हम क्या लिखते हैं, potential difference by resistance, yes or no? Yes। तो बेटा यहाँ पर potential difference कितना आ रहा है हमारे पास में, 10 minus V upon 2, आ रहा है कि नहीं आ रहा? Now let's say for the y, अगर y की अगर हम बात करें तो 20 minus y कितना है, 20 minus v by 2, क्या ये सही है? This is higher potential, 20 minus v, right? va minus vb by r करते हैं ना, तो 20 minus v upon r, I is equal to potential difference by r, तो 20 minus v upon r. Now the last one is z. अब देखो z की direction क्या है, V से जीरो की तरफ है। अब बेटा ये पॉइंट ऐसा है जहां पर हम ये कह सकते हैं कि जीरो पोटेंशियल ड्रॉप हो सकता है, जीरो पोटेंशियल हो सकता है यहाँ पे, राइट? तो लेट्स से इसका पोटेंशियल जीरो वोल्ट ले लेते हैं, तो व्हाट वी कैन से नाउ, V माइनस जीरो मतलब कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना आया, V अपॉन रेजिस्टेंस कितना आया था, 2। तो वी हैव नाउ 10 माइनस वी बाय 2 प्लस, अच्छा सब में 2 आ रहा है, राइट? तो मैं काम करता हूँ, इसका एलसीएम 2 आ जाएगा, अरे यस और नो? तो व्हाट वी कैन राइट, 10 माइनस वी प्लस 20 माइनस वी इक्वल्स टू वी, क्या ये लिख सकते हैं बेटा? अब हम यहाँ पर देखें कि माइनस वी तो माइनस टू वी को इधर आप लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस टू वी, तो टू वी प्लस टू वी कितना हो जाएगा, 3v, और ये 10 और ये 20 तो 30, तो 30 इज इक्वल टू 3v हो गया, तो पोटेंशियल डिफरेंस v इक्वल टू 30 बाय 3, इसका मतलब कितना आया, 10 वोल्ट आ गया। बोलो हाँ या ना? तो बेटा हमने लिखा है x equals to 10 minus v by 2, y current is equals to 20 minus v by 2,
एंड जेड करंट इज इक्वल टू वी बाय टू, ये हमारे पास में है तो हम इसी का यूज करेंगे। देखो कैसे करेंगे, लेट्स से एक्स अगर फाइंड करना है, लेट्स से एक्स करंट फाइंड करना है, सो वी कैन राइट 10 माइनस वी बाय टू। अगर आपको वाई करंट फाइंड करना है तो वी कैन राइट 20 माइनस वी बाय टू, और अगर आपको जेड करंट फाइंड करना है तो वी कैन राइट वी बाय टू ओनली। ठीक है, नाउ वी नो द वैल्यू ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस वी, वी की वैल्यू हमारे पास में कितनी आई थी, इट इज 10, तो 10 माइनस 10 बाय 2 तो कितना आ जाएगा 0, देन 20 माइनस 10 बाय 2 कितना आ जाएगा 5 एम्पियर, ये 0 एम्पियर, और यहाँ पर 10 बाय 2 इज इक्वल टू 5 एम्पियर। अब आप देखिए x कितना आया 0, y कितना आया 5 और z कितना आया 5, क्या यही का आंसर हमें पहले मिल रहा था बेटा? अरे यस और नो बोलो, कोई डाउट है यहाँ पर किसी को, एनीवन हैज एनी डाउट हियर? किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट हो तो जल्दी पूछे। नहीं नो सर। चलिए बहुत बढ़िया, ओके सो ये केसीएल मेथड था जो हमने किया बेटा, एंड केवीएल हमने ऑलरेडी कर लिया है, राइट? केवीएल कर लिया, केसीएल कर लिया, नाउ लेट्स से एक और मेथड हमने स्टडी किया रिसेंटली, वो है सेल कॉम्बिनेशन। लेट्स से यहां से करंट एक्स जा रहा है, अच्छा रुकिए करंट वरेंट को छोड़िए, पहले इसको अरेंज करना पड़ेगा, सॉरी। देखिए हमारे पास में बेटा ये सर्किट है, इसी मेथड ये सर्किट को हम लोग एक अलग सर्किट बनाते हैं। फॉर एग्जांपल लेट्स से यहाँ पर लेट्स से 10 वोल्ट की 10 वोल्ट का सेल कनेक्ट किया मैंने यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर एक 2 ओम का रेजिस्टर कनेक्ट किया है, यहाँ पर भी एक 2 ओम का रेजिस्टर है, सेम ही सर्किट है बेटा, कोई चेंज नहीं है, बस मैं सिर्फ इसका मेथड थोड़ा सा वो चेंज कर रहा हूँ। ये सर्किट बन गया, लेट्स से दिस इज 2 ओम, दिस इज 10 वोल्ट, दिस इज 2 ओम, ये हमने सर्किट बनाया है, ठीक है। अब आप देखिए कि यहां पर 10 वोल्ट और ये 20 वोल्ट का ये दोनों एक दूसरे से पैरेलल में कनेक्टेड है बेटा, यस और नो? ये 2 ओम और ये 2 ओम और ये 2 ओम तीनों एक दूसरे के साथ पैरेलल में है, यस और नो? तो देखो ये और ये तीनों एक दूसरे के पैरेलल कॉम्बिनेशन है, मैंने सिर्फ सर्किट को रीअरेंज किया है, क्या किया है सर्किट को रीअरेंज, ठीक है। क्या यहां तक किसी को कोई डाउट है?
नो सर। क्या यहाँ तक कोई डाउट है? नहीं। अब बेटा आपको ये याद होना चाहिए, मैं मतलब याद एग्जाम में याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वहां पर आप सिर्फ एक ही मेथड यूज करने वाले। यहाँ पर इसलिए याद होना चाहिए कि आपने कौन से सेल से कितना कौन सा वोल्ट करंट निकाला था। लेट्स से 20 वोल्ट में से हमने कौन सा करंट लिया था बाहर, वाई। 10 वोल्ट में से कौन सा लिया था, एक्स। और इसमें कौन सा जा रहा है, तो जेड इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई जा रहा है। क्या यही किया था हमने अभी तक? यस और नो? अब आप समझिए, अगर हमारे पास में यहाँ पर दो सेल है E1 और E2, इसका रेजिस्टेंस है R1, इसका रेजिस्टेंस है R2, तो क्या यहाँ पर बेटा E1 और E2 दोनों सेल पैरेलल में कनेक्टेड हैं? इफ बोथ सेल्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल कॉम्बिनेशन, सो वी कैन यूज द EMF सेल्स आर कनेक्ट, सॉरी, व्हेन द सेल्स आर कनेक्टेड इन द पैरेलल कॉम्बिनेशन, तो हमारे पास में EMF इक्विवेलेंट फाइंड करने का क्या फॉर्मूला है, E1 by R1 plus E2 by R2 by 1 upon R1 plus 1 upon R2, क्या ये फॉर्मूला है या नहीं है? Yes, sir. So we can write equivalent EMF is equals to E1 by R1 plus E2 by R2 by 1 upon R1 plus 1 upon R2, right? So now we can say E1, let's say it is 20, R1 hai beta 2 ohm, E2 hai, let's say it is 10 volt, and let's say R2 is 2 ohm by 1 upon R1 plus 1 upon R2, so 1 by 2 plus 1 by 2. राइट तो कितना हो जाएगा, लेट्स से ये 10 और ये 5, तो 10 प्लस 5 15, 1 बाय 2 प्लस 1 बाय 2 कितना हो जाएगा 1, तो इक्विवेलेंट ईएमएफ कितना आ गया बेटा, 15 वोल्ट आ गया, यस और नो? क्या इक्विवेलेंट ईएमएफ बेटा 15 वोल्ट आ जाएगा, यस और नो, जल्दी बताइए। यस। नाउ इफ वी नीड टू फाइंड आर इक्विवेलेंट, तो आर इक्विवेलेंट फाइंड करने का क्या है मेथड, 1 बाय आर इक्विवेलेंट इज इक्वल्स टू 1 by R equivalent is equals to 1 by R1 plus 1 by R2. क्या ये लिख सकते हैं? 1 by R1 plus 1 by R2. Okay? So 1 upon R equivalent equals to 1 by R1. So what is R1? R1 is 2. Right? So 1 by 2 plus 1 by 2. So 1 by R equivalent is 1. तो R equivalent कितना आ जाएगा, 1 ohm आ जाएगा, yes or no? So let's say R equivalent is equals to 1 ohm resistance. बोलिए यहाँ तो कोई doubt है? R equivalent is 1 ohm resistance. Anyone has any doubt? Okay. Now if we make equivalent circuit, आपको याद होगा कि हम बेटा एक equivalent circuit बनाया करते थे, right? तो वैसा ही equivalent circuit अगर हम बनाएं, तो हमने इतनी चीजों का use किया है अभी तक, दो cell और दो रेजिस्टर्स, तो उसका इक्विवेलेंट सर्किट कैसा बनेगा? सो लेट्स से दिस इज इक्विवेलेंट ईएमएफ, लेट्स से ये आर रेजिस्टेंस है और यहां पर एक और आर रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस कितना है बेटा, 2 ओम है, राइट? एंड ये आपका आर इक्विवेलेंट, दिस इज योर आर इक्विवेलेंट, ये कितना आया 1 ओम और ये कितना है 15 वोल्ट ई इक्विवेलेंट। सो इफ यू नीड टू फाइंड द करंट, अब आप एक बात बताइए कि यहां पर जो करंट फ्लो हो रहा है वो कौन सा है, टू ओम रेजिस्टर में से जो करंट फ्लो हो रहा है बेटा वो करंट क्या है, एक्स प्लस वाई, मतलब कि जेड है, यस और नो? सो इफ वी कैन से लेट्स से द करंट जेड इज पासिंग थ्रू दिस, तो हम क्या लिख सकते हैं कि जेड करंट अगर आपको फाइंड करना है तो वी कैन से करंट आई इक्वल्स टू जेड इज इक्वल्स टू इक्विवेलेंट ईएमएफ बाय आर प्लस आर इक्विवेलेंट, तो लेट्स से ईएमएफ इक्विवेलेंट इज 15, resistance R is 2 and R equal is to 1, so 15 by 3, so kitna aa jayega beta 5 ampere, so we can say the current passing through this is 5 ampere. Bolo yahan tak koi doubt hai kisi ko, jaldi bataiye? No doubt, sir.
let's say this is point A and this is point B. Now, if you need to find the potential difference between these two points A and B, the potential difference beta kitna aayega A or B ke across? Sir, aapka voice lag ho raha. Now understand. Let's say ye point A hai aur ye point B hai. So potential across point A and B kitna aa jayega? I into R. So I is 5 ampere, resistance is 2 ohm. So 10 volt aaya potential across A and B. Yes or no? Ab aap ek cheez samajhiye beta yahan par ki यहाँ पर हमने करंट पोटेंशियल ड्रॉप निकाला लाइक पोटेंशियल डिफरेंस दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट तो अक्रॉस दिस टू पॉइंट्स द पोटेंशियल डिफरेंस इज 10 वोल्ट सो अकॉर्डिंग टू दैट ये और ये दिस इज लेट्स अ सी डी ई एंड एफ दे ऑल आर कनेक्टेड इन अ पैरेलल सी डी भी पैरेलल में है और ई एफ भी पैरेलल में है यस और नो तो अब आप एक चीज समझिए कि जितना पोटेंशियल डिफरेंस हमें यहाँ पर मिल रहा है क्या उतना ही सीडी पे मिल रहा होगा बिकॉज दे आर कनेक्टेड इन पैरेलल यस और नो पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम ही आएगा ना अरे हाँ या ना यस तो अगर मैं ये कह रहा हूँ कि पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस दिस इज 10 वोल्ट फाइन लेट्स से 20 वोल्ट 2 ओम एंड आर1 रेजिस्टर लेट्स से Let's say this is a resistor and 20 volt cell resistance is 2 ohm and current passing through is Y. Let's say these are the points AB. Fine. Now, if you can see, aapki jaane ki direction kaisi hai? A se B pe ja rahe because you are taking the potential difference from A to B, right? So you can write potential difference between A and B is equals to आप opposite direction में जा रहे हैं तो minus I into R मतलब current कितना है Y है and resistance है 2 तो we can say it is minus 2Y yes or no potential difference between the points A and B is minus 2Y then this is plus this is minus so we can say plus 20 तो potential difference between A and B is 10 is equals to minus 2Y Plus 20 तो हमारे पास में क्या आ जाएगा देखो 2y is equals to let's say 20 minus 10 so y is equals to 20 minus 10 is 10 10 by 2 is 5 तो so y is 5 ampere yes or no अरे जल्दी बोलो करंट कितना आ गया बेटा y is equals to 5 ampere आया yes or no yes sir क्या yes, पहले sir. भी यही आंसर आया था क्या पहले भी यही आंसर आया था yes Yes, now, let's say for the x, अगर हम x की बात करें, so in this x is moving, मतलब x current flow हो रहा है, so let's say this is point A, this is point B, current x is flowing in the circuit. Current x is flowing in the circuit. This is potential drop 10 volt. AB is the, and that is a 2 ohm resistor. So now let's say from A to B, the potential difference between the point A and B is equals to. So beta, aap yahan pe dekho, again you are going in the opposite direction. So minus 2x plus 10. And AB kitna hai? 10. So 10 minus 2x plus 10. Ye 10 gaya. So x ki value kitni aa gayi? 0 ampere. So current. Is 0 ampere. क्या पहले भी यही आंसर आए थे बेटा हमारे yes, क्या हमारा पहले भी यही आंसर आया था बेटा यस और नो यस बोलिए कोई डाउट है किसी को इसमें एनीवन हैज एनी डाउट इन दिस नो सर श्योर यस सर ओके ग्रेट चलिए नेक्स्ट मेथड देखिए ये तीन मेथड तो हमने ऑलरेडी स्टडी किए हुए थे उसकी डेरिवेशंस भी हमने स्टडी की हुई थी बट ये जो फोर्थ मेथड है ये थोड़ा सा डिफरेंट मेथड है ठीक है अब ये जो मेथड है बेटा फोर्थ मेथड ये इसे कहते हैं सुपोजिशन मेथड इसे क्या कहते हैं
सुपरपोजिशन मेथड। इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा करंट की डायरेक्शन का, इस पे ध्यान रखना पड़ेगा करंट की डायरेक्शन पे। क्या यहां तक किसी को कोई डाउट है पहले ये बताओ मुझे, फिर मैं आगे बढ़ूं। चलिए देखिए सेम क्वेश्चन हमारे पास में है। टू ओम का रेजिस्टर है, 10 वोल्ट सेल, यहां पर 2 ओम का रेजिस्टर, यहां पर भी 2 ओम का रेजिस्टर, दिस इज 2, दिस इज 2, दिस इज 2, ट्वेंटी वोल्ट, 10 वोल्ट, फाइन। क्या हम ऐसे सर्किट बना सकते हैं, कोई डाउट है किसी को इसमें सर्किट बनने में? अब आप एक चीज समझिए यहां पर बेटा, फाइंड वही करना है करंट इन ईच ब्रांच, फाइंड क्या करना है करंट इन ईच ब्रांच। सो लेट्स से अभी आपको करना क्या है इसके अंदर कि ये जो सर्किट दिख रहा है आपको, इस सर्किट में किसी एक सेल को आप रिमूव कर दो और उसको शॉर्ट कर दो। क्या करना है, किसी एक सेल को लेना है और उसे क्या कर देना है, रिमूव कर देना है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारे पास 20 वोल्ट का एक सेल, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और इसे मैं शॉर्ट कर देता हूँ। लेट्स से मैंने इसे शॉर्ट कर दिया, ठीक है। नाउ वी हैव ओनली वन सेल। रिद्धि, यस सर, तुमने पूछा था ना कि अगर एक सेल होगा तो क्या होगा, दो सेल होते हैं तो क्या होगा, राइट? यस। देखो अब क्या होता है, देखो यहाँ पर एक चीज समझिए बेटा कि ये 2 ओम का रेजिस्टर और ये 2 ओम का रेजिस्टर, दे बोथ आर कनेक्टेड इन पैरेलल, यस और नो? यस। राइट, इफ दे आर कनेक्टेड इन पैरेलल, बेटा आप रेजिस्टर को यहाँ बनाओ या यहाँ पर बनाओ, क्या कोई फर्क पड़ने वाला है? तो यहाँ पर बनाओगे तो भी आपको दिख रहा है ये पैरेलल में है, राइट? सो वी कैन से बोथ रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन अ पैरेलल कॉम्बिनेशन। एनीवन हैज एनी डाउट हियर? नो सर। भाई समझ में आ रहा है? Now, if these two resistors are connected in parallel, so equivalent resistance कितना होगा इसका? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, चलो मैं इसको यहाँ से हटा ही देता हूँ, यहाँ लगा देता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ना, ये और ये दोनों parallel में है, तो बेटा इनका equivalent resistance कितना आएगा? बोलिए, equivalent resistance कितना आएगा इसका? What? वन ओम आएगा, राइट? अब यहाँ पर एक चीज समझिए कि ये रेजिस्टेंस जो कि 1 ओम का है ये, और ये रेजिस्टेंस जो कि 2 ओम का है, दे बोथ आर कनेक्टेड इन सीरीज, सीरीज, वही दोनों सीरीज में आ गए। अगर आप इस 1 ओम को, लेट्स से अगर मैं ऐसा बनाऊं, ये 10 वोल्ट का सेल हो गया, ये 2 ओम का रेजिस्टर हो गया, अब इसका इक्विवेलेंट आया 1 ओम, तो बेटा अब आप बताओ, मुझे बताओ कि क्या ये सीरीज में है या नहीं है, 2 ओम और 1 ओम है या नहीं, राइट? तो वही कह रहा हूं कि दे आर कनेक्टेड इन सीरीज, तो टोटल रेजिस्टेंस आर इक्विवेलेंट कितना आएगा, 3 ओम। आर इक्विवेलेंट कितना आ गया बेटा, 3 ओम। अब आपको फाइंड करना है करंट कितना पास हो रहा है, तो करंट आई इज इक्वल्स क्या आएगा, वी बाय आर, वी कितना है 10 और रेजिस्टेंस कितना है 3, तो नाउ यू कैन से कि यहां से बेटा करंट कितना पास हो रहा होगा, तो 10/3 एम्पीयर करंट पास हो रहा होगा, यस और नो? पहले बताइए मुझे, क्या यहां से 10/3 एम्पीयर करंट पास हो रहा होगा, यस और नो? यस सर। अब यहां पर इस पॉइंट पर आने के बाद क्या करंट दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद क्या करंट दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, एंड बोथ हैव द सेम रेजिस्टेंस 2 ओम एंड 2 ओम। जब आपको ये पता हो कि करंट जो है वो दो सेम पार्ट्स में डिवाइड होने वाला है, तो करंट क्या होता है, हाफ हो जाता है, तो यहां से जाने वाला करंट होता है 5/3 एम्पीयर और यहां से जाने वाला करंट हो जाएगा 5/3 एम्पीयर। बोलो यहां तक कोई डाउट? नो सर। ठीक है, अच्छा अब एक चीज समझिए कि
10 वोल्ट में से जो करंट हम फ्लो करवाए थे उसका क्या नाम दिया था हमने, x, क्या नाम दिया था x। तो यहां पर x कितना आया बेटा, 10/3 एम्पियर आया। x कितना आया, 10/3 एम्पियर आया। यस सर। रिद्धि अब तुम खुद सोचो, अगर मैं 20 वोल्ट की सेल अगर नहीं है यहाँ पर, तो करंट चेंज हो गया कि नहीं हो गया? यस सर। अगर अब हमें क्या करना है कि पहले हमने 20 वोल्ट को शॉर्ट किया, अब ये जो 10 वोल्ट का जो दूसरा सेल लगाया है उसको शॉर्ट कर देंगे सेल को हटा के। तो लेट्स से इसको इसी को ले लेते हैं। समझिए, यहाँ पर अब हमें क्या करना है, ये 10 वोल्ट को तो शॉर्ट करना है। तो आप 10 वोल्ट को शॉर्ट करोगे तो ये 2 ओम का जो रेजिस्टर है उसको आप चाहे यहाँ रखो या ना रखो, उसको आप यहाँ भी रखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, राइट। अब आप समझिए कि 20 वोल्ट में से बेटा कौन सा करंट फ्लो करवा रहे थे हम, वाई करंट फ्लो करवा रहे थे, यस और नो? यस। नाउ लेट्स से this 2 ohm resistor and this 2 ohm, अच्छा R equivalent change होगा, तो पहले देखो this 2 and this 2 are connected in parallel, तो parallel में है तो इनका R equivalent कितना हो जाएगा, 1 ohm हो जाएगा, and this 1 ohm resistor is connected with 2 ohm resistor in a series, तो 1 plus 2 कितना हो जाएगा, तो 3 हो जाएगा। बोलो आई बात समझ में, resistance कितना हो जाएगा, 3 ohm होगा, yes or no? Yes sir। अच्छा अब potential difference कितना है, तो 20 वोल्ट है, तो I is equals to करंट कितना मिलेगा, करंट I is equals to V by R, अरे हाँ है ना, तो करंट I V कितना है 20 और रेजिस्टेंस कितना है 3। अब ये चीज समझो कि ये जो करंट फ्लो हो रहा है इसमें से इसका नाम क्या है, Y, तो we can say this current I is equals to Y, मतलब Y is equals to हमें करंट कितना मिला, 20/3 एम्पियर, कितना मिला बेटा, 20/3 एम्पियर। सो लेट्स से ये जो Y है, ये Y है 20/3 एम्पियर। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस थिंग, लेट्स से y इज कमिंग हियर, y यहां पर आया, y आ गया यहां पर इस पॉइंट पे। अब ये जो जंक्शन है, इस जंक्शन से क्या ये करंट दो पार्ट्स, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है? यस सर। तो यहां पर भी बेटा 10/3 एम्पियर आएगा और यहां पर भी 10/3 एम्पियर आएगा, बोलो यस और नो? यस। अब एक चीज समझिए कि यहां पर फ्लो होने वाला करंट और यहां पर फ्लो होने वाला करंट कितना है, 10/3 10/3, क्या सेम करंट है? यस। क्या दोनों में सेम अमाउंट ऑफ करंट फ्लो हो रहा है, यस और नो? यस सर। यस सर। क्या दोनों में जो करंट फ्लो हो रहा है उनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है? यस। करंट जो फ्लो हो रहा है बेटा उसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है या नहीं है? तो अब आप एक चीज सोचो कि अगर एक करंट सर्किट में नीचे जा रहा है 10/3 एम्पियर और उसी सर्किट में करंट ऊपर जा रहा है 10/3 एम्पियर, तो टोटल अमाउंट ऑफ करंट कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। कितना आ जाएगा, जीरो। तो यहाँ पर हम कौन सा करंट ले सकते हैं, एक्स करंट, तो वैल्यू ऑफ एक्स इज जीरो। तो बेटा करंट एक्स जो आएगा वो कितना आएगा, जीरो आएगा, बोलो हाँ या ना? करंट एक्स कितना आएगा, जीरो आएगा, यस और नो? यस सर। जीरो आएगा मतलब कि इस 2 ओम के रजिस्टर से जो करंट पास हो रहा है वो जीरो आ रहा है, द करंट पासिंग थ्रू द 2 ओम रजिस्टर इज जीरो। बोलो यहां तक कोई दिक्कत हो तो बताइए पहले मुझे। नो सर। पक्का? यस सर। अब समझिए कि यहां पर जो रजिस्टर है 2 ओम का और ये जो रजिस्टर है 2 ओम का, ये दोनों एक ही है, अरे हाँ है ना?
अब आप एक चीज समझिए, यहाँ पर करंट 20/3 एम्पियर ऊपर जा रहा है और यहाँ पर करंट 5/3 एम्पियर नीचे आ रहा है उसी 2 ओम के रेजिस्टर से। तो 20/3 माइनस 5/3 कर सकते हैं आप, अरे यस और नो? अगर आप करंट वाई को देखेंगे बेटा तो वाई इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, 20/3 माइनस 5/3, बिकॉज यहाँ पर ये जो 20 वोल्ट की बैटरी रखी है, सेल रखा है, इसमें से 20/3 एम्पीयर करंट ऊपर जा रहा है और दूसरा सर्किट है उसमें से 5/3 सामने आ रहा है। दूसरा मतलब ये जो 5/3 एम्पीयर करंट है वो कहाँ से आया, घर से आया किसी के, नहीं, ये 10 वोल्ट का जो सेल लगा रखा है उसकी वजह से आ रहा है। तो इसमें से जो हमने यहाँ पर जो रजिस्टर लगा रखा था उस रजिस्टर में से नेट करंट कितना पास हो रहा होगा, तो 20/3 माइनस 5/3 तो कितना आ जाएगा, 20 माइनस 5/3 तो 15/3, और 15/3 का मतलब कितना आ जाएगा, 5 एम्पियर, यस और नो? अरे हाँ यस सर, समझ में आ रहा है? यस। तो हमारे पास x की वैल्यू आ गई 0 एम्पियर और y की वैल्यू आ गई 5 एम्पियर। अब आगे समझो, अब आपको एक और रजिस्टर दिया गया है, ये रहा 2 ओम का और ये रहा 2 ओम का। अब आप देखो क्या इसमें दोनों ही रजिस्टर्स में यहां देखो ये वाला जो रजिस्टर है 2 ओम का और ये वाला जो रजिस्टर है 2 ओम का, ठीक है, क्या ये इस रजिस्टर में जो करंट फ्लो हो रहा था उसका नाम था जेड, क्या नाम था, जेड। अब आप ये समझिए इसमें से जो करंट पास हो रहा है वो दोनों डाउनवर्ड डायरेक्शन में 5/3 और 10/3, तो दोनों का क्या होगा, एडिशन होगा, यस और नो? भाई दोनों की डायरेक्शन एक ही है। यहाँ पर हमने 2 ओम का रेजिस्टर लिया है, अब 20/3 वाले में से और 20 वोल्ट और 10 वोल्ट दोनों सेल में से करंट आ रहा है, दोनों सेल में से जो करंट आ रहा है दोनों की डायरेक्शन नीचे है, एक में से आ रहा है 10/3 और एक में से आ रहा है 5/3, तो लेट्स से 10/3 और एक में से आया 5/3, तो दोनों को क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो वी कैन से द करंट z इज इक्वल्स टू 10/3 प्लस 5/3, तो 10 प्लस 5 15 15/3, तो 5 एम्पियर करंट आ गया। बोलो यस और नो, समझ में आ रहा है? यस सर। यहां तक किसी को कोई समस्या हो तो जल्दी बताएं पहले मुझे। ठीक है, चलो फिर, समस्या नहीं है तो बढ़िया है। क्या आपको चारों मेथड बेटा समझ में आ गए? किसी भी मेथड में आपको डाउट हो तो बताओ बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है, ठीक है? ठीक, लेट्स से दिस इज 2 ओम, दिस इज 2 ओम, दिस इज 2 ओम, लेट्स से हियर 20 वोल्ट सेल इज कनेक्टेड, हियर 10 वोल्ट, ये ग्राउंड किया हुआ है, ठीक है। यू नीड टू फाइंड द करंट इन ईच रजिस्टर, वन इसका नाम दे देता हूँ R1, इसका नाम दे देते हैं R2 और इसका नाम दे दिया R3। सो यू नीड टू फाइंड द करंट थ्रू ईच रजिस्टर, R1 में से कितना रजिस्टर होगा, R2 में कितना होगा और R3 में कितना करंट होगा, करंट थ्रू ईच रजिस्टर, यस। चलिए सॉल्व कीजिए, मैं वेट करूंगा 2 मिनट के लिए। होशियार हो गए एकदम। देखो लेट्स से यहां से करंट x जा रहा है, लेट्स से यहां से करंट y जा रहा है और दोनों ऐड होके यहां पे करंट z जा रहा है, ठीक है। वी नो दैट कि यहां पर कोई पोटेंशियल v होगा, अरे यहाँ पर जो जंक्शन लिया है हमने, लेट्स से हियर पोटेंशियल इज v, सो वी कैन से लेट्स गो हायर टू लोअर, तो 20 माइनस v, तो वी कैन से, अच्छा एक मिनट, केसीएल में हम करते क्या है कि जो करंट आ रहा है तो x प्लस y करंट इज कमिंग और z इज गोइंग, तो x प्लस y इज इक्वल टू z,
Now current x is equals to क्या आएगा potential difference between the two points. So एक और ये इन दोनों के बीच में potential difference कितना है तो 20 minus V. Your voice level. Let's say potential difference we are taking 20 minus V or resistance kitna hai? So let's say R1 kitna diya hai 2 plus Y is let's say 10 minus V upon 2 is equals to Z. So V minus 0 upon 2. So yaha par aap samajh sakte hai, we can write 20 minus V plus 10 minus V is equals to V. So minus V kya ho jayega minus 2V idhar jayega to plus 2V plus V to 3V is equals to 30 to V equals to kitna jayega 10 volt bolo yahan tak koi doubt kisi ko ab aage samajhiye ab hume pata hai ki beta V ki value hamare paas hai to x mil jayega to x ko hum likh sakte hain 20 minus V by 2 to V kitna hai 10 divided by 2 to 20 minus 10 kitna hota hai 10 10 divided by 2 kitna hoga तो 5 बोलो यस और नो अरे हाँ या ना यस यस नाउ लेट्स टॉक अबाउट वाई तो वाई इज इक्वल्स वी कैन से 10 माइनस वी बाय 2 नाउ वैल्यू ऑफ वी इज 10 तो 10 माइनस 10 0 तो वाई हो जाएगा 0 नाउ लेट्स टॉक अबाउट जेड तो जेड इज इक्वल्स क्या आएगा वी बाय 2 तो वी कितना है 10 10 बाय 2 इज 5 एंपियर तो एक्स वाई जेड तीनों आ गया हमारे पास में अरे बोलो हाँ यस सर कोई डाउट है यहाँ तक किसी को चलिए अब यहाँ से हम लोग एक नया अध्याय शुरू करने जा रहे हैं और उस अध्याय का नाम है फाइंड द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जैसे बेटा हमने कैपेसिटर के अंदर स्टडी किया था वैसे ही हमें यहाँ पर रेजिस्टेंस को स्टडी करना है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना है जैसे हम कैपेसिटर में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस फाइंड करते थे वैसे ही रेजिस्टेंस के लिए इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे ठीक है आप लोगों को थोड़ा सा एक बार याद दिला देता हूं कि सीरीज में हम लोग अगर इफ एन आइडेंटिकल रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन सीरीज अगर बेटा सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो एन टाइम्स ऑफ आर लिखते हैं If n identical resistors are connected in parallel, तो parallel के लिए लिखते हैं R by N. ये बहुत important चीज़ है जो आपको याद रखनी है. ठीक है? If n identical resistors are connected in series, then n times of R और parallel में R by N. ठीक? दूसरी चीज़ capacitor के बारे में हमने इससे जस्ट उल्टा पढ़ा था. Capacitor के बारे में क्या पढ़ा था? For capacitors. कैपेसिटर्स के बारे में हमने ये पढ़ा था बेटा कि अगर सीरीज है अगर सीरीज कॉम्बिनेशन है तो कैपेसिटेंस कितना आएगा सी बाय एन राइट और पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या आ जाएगा लेट्स से पैरेलल कॉम्बिनेशन में एन टाइम्स ऑफ सी बोलो कोई डाउट नो पक्का देखिए क्वेश्चन है फर्स्ट आपके सामने अब देखो यहाँ पर ऐसा है कि एक रेजिस्टर यहाँ पर कनेक्टेड है एक रेजिस्टर यहाँ पर कनेक्टेड है यहाँ पर कनेक्टेड है यहाँ पर है यहाँ पर है यहाँ पर है ठीक है एंड दिस आर द टू पॉइंट्स पॉइंट ए पॉइंट बी
resistance are R, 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 and R. चलिए सॉल्व कीजिए. सॉल्व कीजिए. कितना आंसर आएगा ये फाइंड करना है. R equivalent between the points A and B. चलिए देखें R equivalent फाइंड करना है. अब एक चीज समझिए बेटा, अगर हम इस पॉइंट को देखेंगे यहां पर दिख रहा है, तो क्या आप इस पॉइंट को खींच के बाहर की तरफ ले जाएंगे तो ये सर्किट कैसा दिखेगा? ये सर्किट कैसा दिखेगा बेटा? व्हीटस्टोन ब्रिज की तरह. व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाएगा. अरे हाँ या ना? यस सर. व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाएगा तो ये वाला जो रजिस्टर है ये रजिस्टर कैंसिल हो जाएगा बिकॉज उसमें से करंट पास होगा नहीं उसके बाद में तो. अरे हाँ या ना? राइट. यस सर. आपका जो सर्किट है वो कैसा हो जाएगा देखो. ये ऐसा हो गया सर्किट. अब आप समझिए ये आर और ये आर कैसे हैं बेटा, सीरीज में है तो इनका आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा बेटा इन दोनों का? तो इनका आर इक्विवेलेंट आएगा 2R. ठीक. फिर ये आर और ये आर ये दोनों कैसे कनेक्टेड है सीरीज में, तो इनका आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा 2R. नाउ ये और ये दोनों एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्टेड है बेटा? दिस वन रजिस्टर and this one resistor, मतलब कि 2R and 2R they are connected in parallel, yes or no? Yes sir. तो 2R by अब इन दोनों का कितना आ जाएगा R equivalent? तो let's say R equivalent is 2R and 2R दोनों parallel में, तो we can say R by N because both are identical. R by N मतलब resistance कितना है 2R और number of कितने resistors हैं तो 2, तो 2 से 2 cancel तो R equivalent की value क्या आ गई? R आ गई. अरे yes or no? R equivalent की वैल्यू कितनी आ गई? R आ गई. ठीक है. अब आप एक चीज समझिए कि ये जो पूरा है ये पूरा कितना है, ये हमें पूरा मिला रेजिस्टेंस R. तो लेट्स से दीज आर द टू पॉइंट्स, पॉइंट ए एंड पॉइंट बी. यहां पर हमने एक रेजिस्टर कनेक्ट किया है R एंड यहां पर हमारा R equivalent आया R. तो अब R रेजिस्टेंस बिटवीन दिस टू पॉइंट्स, तो R AB कितना आ जाएगा? Resistance between two points कितना आ जाएगा? R by two, because they are connected in parallel. Yes or no? Yes. तो ये आपका आंसर आ गया. बोलो कोई दिक्कत इसमें किसी को? सर वो Wheatstone bridge कैसे बनता है सर? Wheatstone bridge कैसे बनता है? C1 by C2 मतलब ये C3 by C1 बनता है? नहीं वो तो पता है लेकिन ये इसमें कैसे बनता है डायग्राम? इसमें कैसे बनता है? ठीक है मैं बताता हूँ रुको. जैसे ये वाला डायग्राम है बेटा, मैं इसी को लेके बताता हूँ आपको. फॉर एग्जाम्पल ये डायग्राम हमारे पास में है. ठीक है. अब मैंने आपको ये बताया कि यहाँ से ये पॉइंट हो गया A, ये पॉइंट हो गया. अब मेरी फिंगर पे देखो, ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को O नाम दे रहा हूँ. उस पॉइंट O पे आप पकड़ो ऐसे और उसको पकड़ के ऐसे ऊपर लाओगे तो ये ऐसा दिखेगा 3D में. अरे हाँ है ना? अब उसको पकड़ के ऐसे पीछे की तरफ ले जाओ. कैसे ले जाओगे? यहाँ देखो ऐसे पीछे की तरफ, ऐसे टीका करते हैं ना किसी को, टीका चढ़ाते हैं ऐसे, तो ये ऐसा हो जाएगा. देखो ये एज इट इज रहेगा, ये एज इट इज रहेगा, ये एज इट इज रहेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं है. ठीक है. लेकिन अब क्या होगा कि ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, इसे आप खींच के पीछे की तरफ ले जा रहे हैं. ठीक है. तो ये कैसा हो जाएगा देखो, ये हो जाएगा इसको खींच के पीछे की तरफ ले जाएंगे तो यहां से नहीं पीछे लेके जाएंगे.
एक बार चेक करूंगा, ठीक है रुको एक मिनट, सही बना है कि नहीं बना है। सही है? Yes. Right? So, लेकिन वो पहले वाले जैसा ही है ना, सिर्फ थोड़ा बड़ा हो गया है। क्या हो गया है? हमारे ओरिजिनल डायग्राम जैसा ही नहीं लग रहा सर। कौन सा डायग्राम जैसा? अब बेटा इसमें और इसमें करंट नहीं जा रहा है, ये वाली जो ब्रांच है इसमें करंट नहीं जाएगा। ये मान लो R1, R2, R3, R4, ये रेशो बन गया, समझ में आ रहा है? Yes, sir. कैपेसिटर में वेट सम रेंज पढ़ा था? हाँ सर। उसमें सेम न्यूमेरिकल करवाया था मैंने, सिर्फ यहाँ पर R की जगह C लिया था, बस इतना ही डिफरेंस था, बाकी एज इट इज है, ये कोई चेंज नहीं है इसमें, ठीक है? समझ में आ रहा है? Yes. भाई समझ में आया तो यहाँ बोल, जबरदस्ती यहाँ बोलने की बिल्कुल जरूरत नहीं है बेटा। हाँ हाँ सर समझ में आ गया। चलिए तो आज का